गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। आज हम आपके लिए थोड़ा नया कॉन्सेप्ट का वीडियो लाए। जैसे कि हमारे पास काफी सारी क्वेरीज आई है कि हमारे कौन सा प्रोडक्ट बाई करना चाहिए और कौन सा प्रोडक्ट नहीं करना है। तो अगर हम कंपैरिजन से आज चालू करें तो हमारा पहला प्रोडक्ट है पावर सप्लाई। जैसे कि पावर सप्लाई में दो तरह के आते हैं, एक आते हैं मॉड्यूलर और एक आते हैं नॉन मॉड्यूलर। अगर हम नॉन मॉड्यूलर से कंपेयर करें तो मॉड्यूलर पावर सप्लाई का काफी सिंपल होता है केबल मैनेजमेंट। बट अब वापस वो भी डिपेंड करता है कि आप कहाँ से बिल्ड करते हो, आप खुद से बिल्ड कर रहे हो कि आप कल गेमिंग से करवा रहे हो। अगर कल गेमिंग से करवा रहे हो तो आपका नॉन मॉड्यूलर का केबल मैनेजर जो हमारे टेक्नीशियन एक चीज इंश्योर करेंगे कि एकदम इजी और सिंपल हो जाए, जिससे आपका बिल्ड भी एकदम क्रिस्प और अच्छा दिखे। अगर आज का कंपैरिजन अगर आपको बहुत इंफॉर्मेटिव लगा तो नीचे दिए हुए अकाउंट को भी फॉलो कीजिए और कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।